Good morning everyone and welcome to the class. We will start the revision of chapter 6 in civics, and the name of the chapter is Rural Administration. In the previous chapter we discussed about Panchayati Raj, and this Panchayati Raj, under this Panchayati Raj we have discussed about the Gram Panchayat in detail, which is the local government at the level of the village. And now we are going to discuss the rural administration. Under this chapter we will see how the problems of rural areas are, what are the problems of rural areas, like there is day-to-day needs of things like electricity problems are there, then water scarcity, water supply ki problem hoti hai, roads ki problem hoti hai. Besides there is also problem of conflicts between people regarding land. This is also one of the problem which is faced by the people in the rural areas. And then we will see how this type of quarrel or conflict may occur in any of the rural areas, and then what is the role played by the police in this regard. And then we will see how the land record is kept by Patwari. These all come under rural administration. कैसे rural area का administration होता है, कैसे चीज़ें काम करती हैं, ठीक है. इसी तरह से पटवारी के ऊपर तहसीलदार होते हैं, उनके बारे में भी हम लोग discuss करेंगे. Okay, so all these things we will see under rural administration. And our chapter begins with a story. This story is about a quarrel which occurred in the village. So the story is a quarrel in the village. So here what we find, there was a farmer named Mohan. Mohan owns a small agricultural field, and this agricultural field is, the farming is done by the family members of Mohan in this agricultural field. And this agricultural field belonged to Mohan for many years, and the whole family is farming on this field for many years. And what we find that next to Mohan's farm or Mohan's field, there is Raghu's land. Okay, and what we see ki how this two lands, the land of Mohan and the land of Raghu, is separated. This is separated by a small boundary called Band. Okay, so yahan par we can see ki Mohan ki ek land hai, aur Mohan ki land ke hi next mein Raghu ki land hai. This land belongs to Raghu. और रघु की लैंड और मोहन के लैंड को कैसे सेपरेशन हो रहा है, दिस इज सेपरेटेड फ्रॉम अ स्मॉल बाय अ स्मॉल बाउंड्री विच इज कॉल्ड बंद. यहाँ पर एक छोटी सी बाउंड्री बना दी गई है, बहुत ही लो हाइट की एक बाउंड्री जो कि मिट्टी से ही बनती है, ठीक है. इसमें कोई ये परमानेंट टाइप ऑफ चीज नहीं होती है कि इसमें कंक्रीट लग जाता है और ब्रिक्स लग जाते हैं, बल्कि ये मिट्टी से बना हुआ एक
थोड़ा सा पोर्शन जिसको ऊपर कर दिया जाता है इन ऑर्डर टू डिमार्केट द सेपरेशन, है ना. तो दिस इज कॉल्ड बंद. ओके, सो इस तरह से दोनों के फार्म थे और दोनों अपने अपने फार्म्स में अपने अपने फील्ड में काम करते हैं. वन मॉर्निंग व्हाट मोहन फाइंड्स दैट इट सीम्स कि रघु हैज शिफ्टेड द बंद बाय अ फ्यू फीट. जो बंद यहां पर हुआ करती थी उसको रघु ने शिफ्ट करके यहां पर कर दिया कुछ फीट, है ना, एक फीट दो फीट उसने मोहन के लैंड की तरफ बंद को कर दिया है. ओके, और अगर इस तरह का काम हुआ है तो इससे क्या होगा, व्हाट विल बी द बेनिफिट बेनिफिट ऑफ रघु. इस तरह की सिचुएशन में रघु को क्या बेनिफिट होगा, जो लैंड रघु का अभी तक यहां तक लैंड था वो लैंड अब रघु का बढ़ गया, यहां तक हो गया. दिस होल लैंड बिलोंग्स टू रघु. ये लैंड जो पहले हम देख रहे थे कि ये पूरा लैंड ये पूरा लैंड जो है वो मोहन का था अब, और ये लैंड जो था वो रघु का था. लेकिन रघु ने क्या किया, अपने लैंड को बढ़ाने के लिए इस बंद को शिफ्ट कर दिया, कुछ फीट इधर शिफ्ट कर दिया मोहन के लैंड की तरफ. तो ये जो पोर्शन है जो कि पहले मोहन का लैंड हुआ करता था अब ये किसके लैंड में आ गया, अब ये आ गया रघु के लैंड. तो इस तरह से रघु ने अपने लैंड को बढ़ा लिया. बट मोहन को ये समझ में आ रहा है, मोहन इज नोटिसिंग दिस शिफ्ट, है ना. अब क्या हुआ कि मोहन की लैंड छोटी हो गई और रघु की लैंड जो थी वो बड़ी हो गई. ये देखकर कि मोहन को बहुत गुस्सा आया, ही वॉज वेरी एंग्री बाई सीइंग दिस कि किस तरह से उसने अपनी उसने बंद को शिफ्ट कर दिया है उसके जमीन की तरफ. वो ही वॉज वेरी एंग्री बट एट द सेम टाइम ही वॉज अ लिटिल फ्राइटेंड ऑल्सो. वाई वॉज ही फ्राइटेंड, उसको डर क्या लग रहा था, फ्राइटेंड मीन्स डर, है ना, डर भी था. क्या चीज का डर था, बिकॉज रघु की जो फैमिली थी वो काफी रिच फैमिली थी और उनके पास बहुत बड़े फील्ड्स थे और भी इसके अलावा और भी कई जगहों पे उनके पूरी फैमिली के जो फील्ड थी वो थे, बड़े बड़े पीस ऑफ लैंड उनके पास थे. और इतना ही नहीं, उसका जो अंकल था, रघु के जो अंकल हैं वो सरपंच हैं विलेज के, ठीक है. तो इस तरह का जो रघु की इन्फ्लुएंशियल पोजीशन थी उसके कारण मोहन जो है वो फ्राइटेंड भी हो गया, घबरा भी गया कि ये काम तो रघु ने गलत किया है. लेकिन रघु एक नॉट ओनली ही इज इकोनॉमिकली रिच बट हिज अंकल वॉज ऑल्सो द सरपंच ऑफ द विलेज, तो ही इज अ वेरी इन्फ्लुएंशियल पर्सन. और ऐसे इन्फ्लुएंशियल पर्सन के अगेंस्ट लड़ना बहुत मुश्किल होता है. हम अपने लाइफ में इन चीजों को कई बार फील करते हैं कि वी आर एक्सपीरियंसिंग सम काइंड ऑफ एक्सप्लॉयटेशन और सम काइंड ऑफ प्रॉब्लम बिकॉज ऑफ सम इन्फ्लुएंशियल पर्सन, बट स्टिल वी आर नॉट एबल टू रेज आर वॉइस अगेंस्ट दैट इन्फ्लुएंशियल पर्सन बिकॉज ही और सी इज इन्फ्लुएंशियल. जो भी है वो बहुत इन्फ्लुएंशियल है और इसलिए हमारे मन में एक डर आ जाता है. तो वही डर जो है कि इतने बड़े जो इन्फ्लुएंशियल पर्सन है उसके साथ हम कैसे लड़ेंगे, हम वी आर द कॉमन पीपल, आई एम द कॉमन पर्सन, हमारे पास कोई किसी भी तरह का पावर नहीं है, ना तो इकोनॉमिक पावर है, ना सोशल पावर है, ना पॉलिटिकल पावर है. तो हाउ विल आई फाइट विथ सच पर्सन हु इज पावरफुल, हु इज इन्फ्लुएंशियल. तो ये हमारे मन में डर लाता है. लेकिन फिर भी रघु जो था, मोहन जो था उसने करेज के साथ अपने आप अपने डर को उसने रोका और हिम्मत किया. और फिर वो कहाँ जाता है, ही वेंट टू रघुज हाउस कि रघु ने जो कुछ भी किया है उससे बात करनी होगी, उसको पूछना होगा कि उसने ऐसा क्यों किया है. तो वो रघु के घर जाता है मोहन. ओके, सो देन व्हाट वी फाइंड कि जब रघु मोहन के घर जाता है
तो उन दोनों के बीच में बहुत ही हीटेड आर्ग्यूमेंट होते हैं, एक दूसरे पर दोनों काफी कुछ कह रहे होते हैं। और रघु जो है वो बिल्कुल भी इस बात को एक्सेप्ट करने से रिफ्यूज कर देता है कि ही हैड मूव्ड द बैंड और ही हैड शिफ्टेड। ये इस बात को वो एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है कि उसने बंद को शिफ्ट किया है या किसी भी तरह से उसमें कोई भी मूवमेंट किया है, ठीक है। और देन व्हाट ही डज दैट ही कॉल्ड वन ऑफ हिज हेल्पर्स एंड देन दे बिगन शाउटिंग एट मोहन एंड बीटिंग हिम अप। ओके, तो अपने हेल्पर को वो बुलाता है एंड देन दोज द हेल्पर्स दे स्टार्ट शाउटिंग एट मोहन एंड दे ऑल्सो स्टार्ट बीटिंग हिम अप। नाउ व्हाट हैपन्स कि पीपल ऑफ द नेबरहुड बिकम अवेयर ऑफ ऑल दीज थिंग्स, दे हर्ड द वॉइस, दे हर्ड द वट एवर वॉज हैपनिंग इन साइड द हाउस ऑफ रघु, तो दे रश टू द स्पॉट, द स्पॉट वॉज हाउस ऑफ द रघु एंड दे सॉ दैट मोहन वॉज द हेल्पर्स ऑफ रघु वर बीटिंग मोहन, है ना, जो रघु के हेल्पर्स हैं वो मोहन को पीट रहे हैं। एंड जब व्हेन दे सॉ दिस दे टुक मोहन अवे फ्रॉम दैट प्लेस, उन्होंने मोहन को बचाया और वहां से मोहन को हटा लिया। अगर वहां पे छोड़ देते मोहन को तो वो भी और भी मारते मोहन को, फिर उसकी हालत और भी खराब हो जाती। तो जो भी नेबरहुड के लोग थे उन्होंने जल्दी जल्दी मोहन को वहां से हटा लिया, है ना। तो चोट तो मोहन को बहुत लग गई थी, ही वॉज बैडली हर्ट ऑन हिज हेड एंड हैंड, उसके हेड में और हैंड में बहुत ज्यादा चोट लगी थी। एंड जब भी हमें चोट लगती है तो सबसे पहले क्या हमें देना चाहिए, फर्स्ट एड, है ना। तो उसको सबसे पहले फर्स्ट एड दिया गया, उसकी चोट को साफ ऑफ करके उस पर दवा लगा करके मेडिसिन लगा के उस पर उसको पट्टी लगा दी गई, ठीक है। तो फर्स्ट एड के बाद क्या हुआ कि उसका एक फ्रेंड था और जो फ्रेंड था वो विलेज के पोस्ट ऑफिस में काम करता था, ठीक है। मोहन का फ्रेंड था जो विलेज पोस्ट ऑफिस में काम करता था, उसने क्या सजेस्ट किया कि उनको ये जो कुछ भी हुआ है मोहन के साथ, इसकी रिपोर्ट उन्हें पुलिस स्टेशन में करनी चाहिए क्योंकि ये एक क्राइम है जो भी मोहन के साथ हुआ, तो इसकी रिपोर्टिंग जो है वो पुलिस को जरूर होनी चाहिए। तो अब उसके फ्रेंड ने तो ऐसा सजेशन दिया, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जो वहां पर थे मोहन के साथ, दे वर डाउटफुल इफ ये करना सही होगा या नहीं, बिकॉज दे वर ऑफ द ओपिनियन दैट देर विल बी नो utility of going to the police station or reporting the matter to the police station because Raghu is a very influential Raghu belongs to a very influential family. तो उस तरह के condition में क्या होगा, अगर हम police के पास जाते भी हैं report भी कराते हैं तो that will be just wastes of money, है ना। तो इसलिए Raghu जो था रघु के इन्फ्लुएंस के कारण लोगों को ये लग रहा था, कुछ लोगों को, कि हमें पुलिस को रिपोर्ट करने से कोई भी फायदा नहीं होगा और जब तक हम पहुंचेंगे पुलिस स्टेशन और पुलिस से अपनी बात कहेंगे रिपोर्ट लिखवाएंगे तब तक तो रघु की जो फैमिली है वो पहले ही पुलिस से बात कर ली होगी और पुलिस को अपने हिसाब से चीजों को बता करके पुलिस के को अपने उन्होंने काफी कुछ उस हिसाब से बताया होगा जिससे कि पुलिस उनके ही फेवर में सोचेगी। ऐसे भी व्हाट वी फाइंड इन आवर सोसाइटी द इन्फ्लुएंशियल पर्सन गेट्स एडवांटेज एट एवरी प्लेस, है ना। तो इस तरह की सिचुएशन जो थी, जो जो डिफरेंस ऑफ स्टेटस था रघु और मोहन में, उससे ये लोगों को समझ में आ रहा था कि मोहन को पुलिस स्टेशन जाने से भी कोई फायदा नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो कुछ लोग का ये व्यू था, जबकि उसके फ्रेंड जो पोस्ट ऑफिस में काम करते थे उनका कहना था कि हमें जाना चाहिए,
ठीक है। तो इस तरह से इस बात पे काफी डिस्कशन होता है कि क्या किया जाए, जो कुछ भी हुआ क्या उसकी रिपोर्टिंग करनी चाहिए पुलिस को या छोड़ देना चाहिए। तो काफी डिस्कशन हुआ, देन आफ्टर अ लॉट ऑफ डिस्कशन इट वॉज डिसाइडेड दैट नो, मोहन शुड गो टू द पुलिस स्टेशन एंड ही शुड नॉट गो अलोन, बट अलोंग विद मोहन सम ऑफ द नेबर्स हु हैड सीन द इंसिडेंट, सम ऑफ द नेबर्स हु हैड सीन हाउ मोहन वॉज बीटन अप बाई द हेल्पर्स ऑफ रघु, दे मस्ट गो विथ मोहन, दे विल वर्क एज विटनेस, है ना, वो विटनेस है, जो कुछ भी इंसिडेंट हम मोहन कहेगा कि उसके साथ ये कुछ हुआ, तो उसके उसका विटनेस कौन है, उसका जो विटनेस है वो वही नेबर्स है जिन्होंने मोहन को देखा था कि किस तरह से उसे बीट किया जा रहा है, पीटा जा रहा है, ठीक है। तो ये डिसाइड हुआ जाने का और देन दे स्टार्टेड टू गो एंड व्हेन दे वर गोइंग टू द पुलिस स्टेशन एट दैट टाइम व्हाट हैपेंड दैट वन ऑफ द नेबर्स जो था ही आस्क्ड नाउ व्हाई डोंट वी स्पेंड सम मोर मनी एंड गो टू द मेन पुलिस स्टेशन इन द टाउन। ही वॉज ऑफ द ओपिनियन, द नेबर वॉज ऑफ द ओपिनियन दैट इंस्टेड ऑफ गोइंग टू द लोकल पुलिस स्टेशन वी शुड गो टू द मेन पुलिस स्टेशन इन द टाउन, दो वी मे हैव टू स्पेंड मोर मनी इफ वी गो टू द टाउन पुलिस स्टेशन, स्टिल ही वॉज ऑफ द ओपिनियन दैट वी शुड नॉट गो टू लोकल पुलिस स्टेशन। तो दिस आइडिया ऑफ द नेबर वॉज नॉट करेक्ट, वाई, बिकॉज इट्स नॉट अबाउट मनी, इट्स नॉट कि अगर हम लोकल पुलिस स्टेशन में जाते हैं तो वी विल हैव टू स्पेंड लेसर अमाउंट ऑफ मनी एंड इफ वी गो टू अ पुलिस स्टेशन इन टाउन देन वी हैव टू स्पेंड मोर अमाउंट ऑफ मनी, इट्स नॉट लाइक दैट, इट्स नॉट अ मैटर ऑफ मनी एक्चुअली। वॉट इज इम्पॉर्टेंट टू नो दैट वी कैन रजिस्टर एनी केस only in the police station of our own area, जिस area में, जिस locality में, जिस जगह पे हम रहते हैं वो हर वो area जो है वो किसी न किसी police station का के अंदर आता है। तो जिस police station के area में हम रहते हैं उसी police station में हम case register कर सकते हैं। हम ऐसा नहीं कर सकते हैं कि हम रहते हैं विलेज में और अब हम पुलिस अब हम केस रजिस्टर करने के लिए टाउन के पुलिस स्टेशन में जाएं। अगर गांव में पुलिस स्टेशन है, अगर जो विलेज है वो दैट कम्स अंडर द एरिया ऑफ द पुलिस स्टेशन, देन दैट मैटर मस्ट, द केस मस्ट बी रजिस्टर्ड एट दैट पुलिस स्टेशन ओनली, ठीक है। तो हर पुलिस स्टेशन का एरिया होता है और उस एरिया के अंदर जो भी क्राइम होता है वो उसी पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट करनी होती है, हम कहीं और उसको रिपोर्ट नहीं कर सकते। दिस इज द लॉ ऑफ आवर कंट्री, ये हमारी कंट्री का यही लॉ है, ठीक है। तो ये समझ में आया लोगों को कि नहीं, हमें तो फिर लोकल पुलिस स्टेशन में ही जाना होगा, हम सिटी पुलिस स्टेशन में नहीं जा सकते। ओके, अब क्या है कि इन दिस वे यू मस्ट हैव अंडरस्टूड कि जो पुलिस स्टेशन्स होते हैं वो किस तरह से काम करते हैं, है ना। अगर कहीं पर भी किसी भी तरह का थेफ्ट होता है या एक्सीडेंट होता है, इंजरी होती है, फाइट होता है, तो उसकी जो रिपोर्टिंग करनी होगी वो उस वो जिस एरिया में जिस उस एरिया का जो पुलिस स्टेशन है वहीं पर उसकी रिपोर्टिंग होगी, है ना। और जब हम पुलिस को कोई भी केस रजिस्टर करते हैं, पुलिस के पास सामने कोई भी केस रिपोर्ट करते हैं, तो उसके बाद क्या होता है, इट बिकम्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पुलिस टू इंक्वायर, है ना, इंक्वायरी करना होता है, उसको इन्वेस्टिगेट करना होता है, और ये इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन करके वो ये देखती है कि जो मैटर जिसको रिपोर्टिंग की गई है जिस मैटर की वो सही है या नहीं, है ना। ऐसा तो नहीं किसी ने किसी पर फॉल्स चार्जेस लगाए हैं, इट ऑल्सो हैपेंस मेनी टाइम्स
people level false charges on other people's, because किसी तरह की अपनी personal जो animosity है उसके कारण ऐसा हो सकता है। तो जब भी कोई केस रजिस्टर किया जाता है तो जो पुलिस होती है उसकी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो इंक्वायरी करेगी, वो इन्वेस्टिगेट करेगी, वो उस एक्सीडेंट जहाँ पर जो कुछ भी हुआ, थेफ्ट हुई या फाइट हुई, वॉट एवर, जिस तरह की भी बात कही गई है रिपोर्ट में, वो वहाँ पर पहुँचेगी पुलिस, और पहुँचने के बाद वो इन्वेस्टिगेशन करेगी और उसके बाद वो एक अपनी रिपोर्ट तैयार करेगी कि उसको क्या लगता है कि यहाँ पर क्या हुआ था, क्या सही है क्या गलत है, और उसके बेसिस पे वो एक्शन लेती है उसी रिपोर्ट के बेसिस पे। ठीक है, तो ये जो है ये हमारी पुलिस का काम होता है। ठीक है, तो इसमें हम क्या देखेंगे कि अब हम लोग आगे देखेंगे कि जो मोहन है वो अपने नेबर्स के साथ पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है। ठीक है, और जब वो पुलिस स्टेशन पहुंचते हैं तो मोहन जो है वो जो पुलिस स्टेशन का इंचार्ज होता है ना, पुलिस हर जगह के कोई ना कोई इंचार्ज होते हैं। इंचार्ज का मतलब क्या हुआ? इंचार्ज का मतलब होता है जो हु वन हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग वॉट एवर इज हैपनिंग इन दैट एरिया, जिस चीज़ का भी वो इंचार्ज है। सपोज अगर कोई पुलिस स्टेशन का इंचार्ज है तो इसका मतलब कि पुलिस स्टेशन में जो कुछ भी रिपोर्ट लिखवाई जा रही है, जो भी इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, जो भी इन्वेस्टिगेशन के बाद जो रिपोर्ट तैयार की जा रही है, चार्जशीट तैयार की जा रही है, वो सारी जो है चीज़ें जो हैं वो उसके लिए वही रिस्पॉन्सिबल होता है जो कि पुलिस स्टेशन का इंचार्ज होता है। ठीक है, तो ये जो इंचार्ज होता है पुलिस स्टेशन का, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं SHO, स्टेशन हाउस ऑफिसर। ओके, तो हु इज स्टेशन हाउस ऑफिसर? स्टेशन हाउस ऑफिसर इज द इंचार्ज ऑफ द पुलिस स्टेशन। ओके, और ये जो इंचार्ज होते हैं पुलिस स्टेशन के, उनके वही रिपोर्ट लिखते हैं। तो मोहन जो है वो कहाँ जाता है? वो इन्हीं SHO के पास जाता है, एंड देन जब वो उनके पास जाता है तब फिर वो उनको बताता है कि उसके साथ क्या हुआ, व्हाट हैड हैपेंड, है ना, और वो सारी इंसिडेंट को बताता है, एंड देन ही ऑल्सो सेड कि He wanted to give the complaint in writing. अभी तो उसने orally सुना दिया SHO को कि क्या क्या हुआ उसके साथ, but now he wants कि जो कुछ भी उसका complaint है उसको वो writing में देना चाहता है ना। तो SHO जो है जब वो सुनते हैं सारे incident को और ये भी सुनते हैं कि अब वो writing में देना चाहता है, writing में देने का मतलब क्या हुआ कि वो FIR, जिसको हम कहते हैं first information report, जो है वो लॉन्च करना चाह रहा है। ठीक है, तो इसको हम कहते हैं FIR। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। ठीक है, तो SHO जो है वो इसके लिए तैयार नहीं होता है, वो बहुत ही रूडली बात करता है मोहन के साथ, और वो कहता है कि उसके लिए ये बहुत ही माइनर कंप्लेन है, इस तरह की जो इंसिडेंट्स होते हैं वो बहुत ही माइनर है, वो तो बड़े बड़े जो इंसिडेंट्स होते हैं लाइक थेफ्ट हुई, रॉबरी हुई, बहुत ज़्यादा जहाँ पर वायलेंस हुआ, उन मैटर्स को देखते हैं, ये छोटे मोटे मैटर्स हम नहीं देखते। ऐसा कौन कहता है? ऐसा SHO कहते हैं। तो वो कहते हैं कि तुम्हारी रिपोर्ट लिखना तो क्या होगा, वेस्टेज ऑफ टाइम होगा, बिकॉज ये बहुत ही अनइम्पॉर्टेंट मैटर है, बट हियर यू मस्ट अंडरस्टैंड कि इट मे बी एन अनइम्पॉर्टेंट मैटर फॉर द SHO, बट इट इज अ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट मैटर फॉर मोहन, क्योंकि मोहन की जमीन जो थी उसको लिया गया, रघु ने मोहन की जमीन का
एक कुछ हिस्सा सर्टन पोर्शन ऑफ मोहन्स लैंड हैज बीन टेकन बाय रघु एंड नॉट ओनली दिस व्हेन मोहन रेज्ड हिज वॉइस ही वाज बिटन अप बाय द हेल्पर्स ऑफ रघु. तो ये मैटर जिसके साथ ये सब कुछ हुआ है उसके लिए ये बहुत बड़ी बात है और एक SHU का ये काम नहीं है. इट इज नॉट द फंक्शन ऑफ SHU टू से दैट ही विल नॉट रजिस्टर द केस बिकॉज इट इज एन अनइम्पॉर्टेंट मैटर. दिस इज कंप्लीटली इररिस्पॉन्सिबल टाइप ऑफ बिहेवियर बाय द SHU, है ना. ये SHU के लिए इस तरह का बिहेवियर करना सही नहीं है. ये इट इज द ड्यूटी ऑफ द SHU टू राइट डाउन द टू रजिस्टर द केस एंड देन गो फॉर इंक्वायरी एंड इन्वेस्टिगेशन, है ना. तो ये सब कुछ कह के वो मोहन को बहुत रूडली मना कर देता है. बट मोहन वॉज इंसिस्टिंग. ही देन ही शोड हिम द इंजरीज वॉट ही गॉट वेन द हेल्पर्स ऑफ रघु बीटन हिम अप. तो ही शोड द इंजरी बट स्टिल SHU वॉज नॉट रेडी टू बिलीव हिम. ही वॉज सेइंग कि यू आर अ लायर, तुम झूठ बोल रहे हो. नाउ मोहन वॉज कंप्लीटली पजल्ड वॉट टू डू. अब क्या करें, हम तो पुलिस स्टेशन आने से ही पहले आने में इतना डिस्कशन किया गया कि जाए या ना जाए, जाने से कोई हमारा पर्पज सर्व होगा या नहीं होगा. एंड नाउ व्हेन ही रीच्ड द पुलिस स्टेशन द SHU इज नॉट रेडी टू राइट द रिपोर्ट. सो मोहन वॉज वेरी मच पजल्ड एंड he was not able to know the reason for not recording his complaint. What is the reason why the SHU is not ready to record his complaint? He was not able to know the reason and that is why uska jo puzzle hai wo badhta ja raha tha ki aisa kyun ho raha hai, hai na. To jab aisa SHU ne bilkul mana kar diya report likhne se, तब वो क्या किया, देन ही वेंट आउट एंड कॉल्ड हिज नेबर्स, है ना. जो नेबर्स थे उनको उसने ऑफिस में बुला लिया SHU के. बिकॉज इट हैपेंस, अगर हम अकेले कोई बात कह रहे होते हैं तो हमारी बात पर उतनी ध्यान नहीं दी जाती है. बट इफ देर इज अ ग्रुप ऑफ पीपल विथ अस देन आर वट एवर वी आर सेइंग इट बिकम्स इम्पॉर्टेंट, है ना. तो वही उसने अकेले कहा, उसकी बात नहीं मानी पुलिस ने SHU ने, तब फिर उसने क्या किया, जो उसके नेबर्स थे उन सबको उन्होंने ऑफिस में बुला लिया. और तब जो नेबर्स थे जिन्होंने देखा था कि किस तरह से मर्सीलेसली इसको बीट किया गया, उसके हेड और हैंड पे इतनी चोट लगी, तो वो बहुत ही स्ट्रांगली आर्ग्यूमेंट करने लगे कि ये केस जो है वो रजिस्टर होनी चाहिए क्योंकि मोहन इज नॉट अ लायर. दे मोहन वॉज बिटन अप इन फ्रंट ऑफ देम एंड अगर वो उन लोगों उन्होंने मोहन को उन लोगों ने मोहन को नहीं बचाया होता तो हो सकता है कि उसे बहुत ज़्यादा चोट लग जाती. तो ये गलत नहीं कह रहा, ही इज नॉट अ लायर. और उसने उन लोगों ने जो नेबर्स थे उन्होंने काफ़ी इंसिस्ट किया और उनके इंसिस्ट करने के कारण ही क्या हम देखते हैं कि जो ऑफिसर थे SHU थे वो अग्री हो गए कि ठीक है रिपोर्ट हम लिखने के लिए तैयार हैं. तो इस तरह से इतना एफर्ट के बाद SHU जो है वो रिपोर्ट लिखने के लिए तैयार होते हैं एंड देन ही आस्क्ड मोहन टू राइट डाउन हिज कंप्लेंट. जो भी तुम्हारा कंप्लेंट है, जो भी तुम्हारे साथ इंसिडेंट हुआ उसको लिख दो, उन्होंने कहा. एंड ही ऑल्सो टोल्ड द पीपल दैट ही वुड सेंड अ कॉन्स्टेबल द नेक्स्ट डे इन ऑर्डर टू इन्वेस्टिगेट द इंसिडेंट. वॉट एवर वॉज सेड बाय मोहन दैट विल बी इन्वेस्टिगेटेड by the police and for that purpose the SHU will send a constable next day and this constable will investigate the incident. He will see ki Mohan whatever is the complaint of the Mohan is true or not and who were the people involved in this incident. Agar wo involved the to kya unhone kya galti ki, ye sara kuch ka इन्वेस्टिगेशन करके एक रिपोर्ट जो है वो प्रिपेयर करेंगे.
ठीक है। तो इस तरह से जो कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुआ मोहन और रघु के बीच में, उस कॉन्फ्लिक्ट को खत्म करने के लिए जो मोहन और रघु थे वो पुलिस स्टेशन पहुंच, मोहन जो था वो पुलिस स्टेशन पहुंचता है। और यहाँ पर हम देखेंगे कि जो पुलिस स्टेशन है इट इज अ पार्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, रूरल एडमिनिस्ट्रेशन। जो रूरल एरियाज के पुलिस स्टेशन है दे आर पार्ट ऑफ रूरल एडमिनिस्ट्रेशन। रूरल एरियाज में जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं वो यही पुलिस जो है वो उसको सॉल्व करती है। ओके, सो इन द नेक्स्ट क्लास वी विल स्टडी अबाउट पटवारी। ओके, व्हाट आर द, व्हाट डू वी मीन बाय पटवारी एंड व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ पटवारी, ऑल दीज थिंग्स विल बी डिस्कस्ड इन द नेक्स्ट क्लास।